अक्सर बदलते हुए मौसम में बच्चों को खांसी हो रही है, जिसकी वजह से माता पिता सब परेशान है। मैं आपका दोस्त डॉक्टर राजीव गौड़ इसके लिए एक घरेलू और आयुर्वेदिक नुस्खा आपको बताना चाहता हूँ। तो करना क्या है, आपको 20 बूंद लहसुन के रस की लेनी है, उसको जैतून के तेल में मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद बच्चे को छाती पे और पीठ पे मालिश करनी है। साथ में बाजार से आप एला दी वटी ले सकते हैं और उसको बच्चे को चूसने के लिए बोलना है। सुबह और शाम एक एक वटी चूसने के लिए दीजिएगा, फिर देखिए चमत्कार। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहें और मस्त रहें।